की शादी में जा रहा हूँ मेरे साथ बारात में चलेगा कौन घर से पाँच पाँच सौ रूपए लाएगा कौन वे! मेरे साथ पूरी बारात में दारू पिएगा कौन वे! वे! कैसे कैसे लोग रहते हैं डीजे पे कौन कौन, -कौन नाचेंगे। अंकल ये शादी में सब कुछ खाया मेरे लिए कुछ नहीं बचाया मैंने इसकी प्लेट में पंद्रह बीस गुलाब जामुन वैसे बताया शादी में जाकर सब कुछ खाऊंगा लेकिन साले गाजर का का हलवा आइसक्रीम सब खाया एक नंबर निकला तो, मेरे लिए रस नहीं आया ये साला हजारों का माल खा के तुम्हारी बेटी की शादी में इक्यावन रुपया दिया और अंकल इस दूल्हे को भी मारो ये मुझे चिड़ा चढ़ा कर मेन टेबल पर गुलाब जामुन मारो अपने दिमाग को मारो बहुत लालची है ये ओए मोटे हाँ बोल जा टेंट में जाकर मेरे लिए आइसक्रीम लिया आइसक्रीम नहीं है भाई आइसक्रीम होती तो मैं ही नहीं खाता आइसक्रीम नहीं है अगर मुझे आइसक्रीम नहीं मिली तो मंडा पखड़ के फेंक दूंगा मुझे तो आइसक्रीम खानी है आइसक्रीम खा, खा कर ही घर जाऊंगा छोड़ मेरी बीवी को जब भी मैं शादी में गोलगप्पे खाने हम जैसे मर्द का तो सारी औरतें और सारे गोलगप्पे खा जाती मेरे बेटे को भी नहीं मिला। एक पापड़ी नसीब नहीं हुई गोलगप्पे क्या सिर्फ औरतें ही खाएंगी हम मर्दों का नहीं है क्या उसपे कल डीजे पे नाच रहा था ये देख हाथ तोड़ दिया मेरा डीजे पे गिरा के कुचल दिया এমনকি ওদের খেলা করা হয়ে গেছে বুঝেছি রঞ্জিত মল্লিক তোর ছেলে বিড়ি খায় তাই আমার মেয়ের সাথে তোর ছেলের বিয়ে দিতে চাস না খুব কষ্ট যে এসব কি বলছিস তুই ঠিকই বলছি বোন তোর ছেলে এক নম্বরে হয়তো বিয়ের পরে তোর ছেলে বিড়ি খাওয়া ছাড়তে পারবে না তাই বলে কি ভুল বুঝছি আমার ছেলে বিড়ি খায় সেটা ঠিকই কিন্তু বিড়ি খাবার জন্য ছেলেকে বিয়ে দিচ্ছি না এটা নয়

তাই তো আমি ছেলেকে বিয়ে দিচ্ছি না এটা কিভাবে হলো শুরুতে হতে আমার ছেলে হ্যান্ডেল মারে ও